अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। ये आज सुबह के क्लिप हैं। आज सारी रात बारिश होती रही और सुबह के वक्त मौसम बहुत खूबसूरत था, तो मैंने थोड़ी सी वीडियो बना ली थी। बस जनाब, आज मेरा चिकन कोफ्ते बनाने का प्रोग्राम था। मैंने चिकन निकाल कर सिरके और नमक वाले पानी में डिप कर दिया था। उसके बाद चिकन जब थोड़ा सा उसने अपना रंग बदल लिया और उसका पानी थोड़ा सा गदला सा हो गया, तो मैंने उस पानी को फेंक दिया और चिकन को छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया था। तो जनाब, ये सबसे पहले उसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने लिया है। ये हम 2 जगह इस्तेमाल करेंगे। ये मैं रेसिपी के दौरान आपको बताऊंगी। मेरे पास भुने हुए चने नहीं थे, मैंने थोड़े से बेसन को भून लिया है तवे के ऊपर। ये हम हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करेंगे। 1 अंडा है, ये मसाला जात हैं, गरम मसाला है, खुश्क धनिया है, लाल मिर्च है और नमक है। और ये जनाब एक छोटी सी प्याज है और हरी मिर्च है। ये तकरीबन 2 हरी मिर्चों को मैंने पेस्ट बना के रखा हुआ है। और साथ में ये चिकन है हमारे पास। ये तकरीबन 3 पाव चिकन है, आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा है। तो चलिए आए, इन सबको चॉप करते हैं और फिर कोफ्ते बनाते हैं। तो आए जनाब, हम सबसे पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्याज चॉप कर लेंगे बिल्कुल बारीक। ये हमारा मिक्सचर बहुत अच्छा सा तैयार हो चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये मिक्सर बहुत अच्छे तरीके से हमारा जो है वो बन चुका है। इसके अंदर ही हम अंडा ऐड करके उसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। जी, ये मटेरियल हमारा बन चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे, सारे इक्वल। और चलें मिलते हैं बॉल्स बनाने के बाद। यहाँ हमारे कोफ्ते बन चुके थे। अब देखते हैं, इसको हम फ्राई करते हैं ऑयल के अंदर। अब जिस ऑयल में हमने मसाला तैयार किया था, उसी ऑयल में हम कोफ्तों को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये हमारे कोफ्ते गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। देखिए इन पर कितना प्यारा कलर आया है। कोफ्तों को बाहर निकालकर उसी ऑयल में हमने ग्राइंड किया हुआ मसाला डाल दिया। नमक, मिर्च, हल्दी और सब कुछ डालने के बाद अच्छी तरह इस मसाले को भून लिया था। फिर इसमें थोड़ी सी मैंने ऑल पर्पस क्रीम ऐड कर दी थी। उससे हमारी ग्रेवी बहुत क्रीमी सी बनती है और बहुत मज़ेदार बनती है। उसके बाद मैंने कोफ्तों को इस मसाले में डालकर थोड़ी देर के लिए दम पे रख दिया था। देखें जनाब, हमारी कोफ्ता करी बिल्कुल रेडी है। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी।
कल किसी नई वीडियो के साथ मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।